मेरा नाम काशीनाथ हरी पाटिल, शहादा महाराष्ट्र से मैं पारोल हॉस्पिटल में 2 महीने पहले आया था। उस वक्त तो ट्रीटमेंट ली, उससे मेरा दर्द 50% से ज़्यादा अच्छा हो गया और पहले हिचकी का जो मेरे को तकलीफ़ थी वो तो पूरी तरह चली गई। अभी दीपावली के बाद अब भी मैं और अच्छा ट्रीटमेंट लेने के लिए यहाँ आया हूँ। यह हॉस्पिटल में मुझे अच्छी सी सेवा मिलती है, सब स्टाफ अच्छा है। थैंक यू पारोल हॉस्पिटल।